बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हकीम आबिद हुसैन। आज मेरा जो टॉपिक है वो है ड्राई कफ, खुश्क खांसी। खांसी क्यों होती है, उसके असबाब, उसकी वजूहात, उसकी अलामात और उसका इलाज और उसका नुस्खा, ये है हमारा आज का टॉपिक। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि खांसी होती क्यों है। खांसी होती है जो सांस की नालियाँ उनके अंदर इन्फेक्शन हो जाने को खांसी कहते हैं। नज़ला, ज़ुकाम, इन्फ्लूएंजा वायरस जो सांस की नालियों में इन्फेक्शन कर देते हैं, ये भी इसकी बड़ी वजह है। और इसके साथ साथ नस्वार, सिगरेट, बीड़ी, तेज़ क़्वाम के पान, चूना, कीमियाई बुखारात और धुआं इसकी मेजर वजूहात हैं। और हम देखते हैं कि हमारे चारों तरफ लेफ़्ट राइट, दाएं और बाएं हमेशा जरासीम और वायरस फिरते रहते हैं। और हमारे जो विटामिन ए है उसकी कमी की वजह से भी हमारी जो सांस की नालियाँ हैं उनके अंदर जो मुदाफ़ती निज़ाम है वो कमज़ोर पड़ जाता है। इसकी वजह से भी हमें खांसी होती है। और काली खांसी जिसका दौरानिया 21 दिन है, वपिंग कफ बोलते हैं उसको, उसका दौरानिया 21 दिन है। उसके बाद भी 21 दिन के बाद की जो वजूहात है उनमें भी खांसी लगातार जारी रहती है। तो अब आते हैं हम उसकी अलामात की तरफ। अलामात में बुखार, जलन, कल्ब का इख्तिलाल यानी कि हार्ट बर्निंग और पल्पिटेशंस, हार्ट पल्पिटेशंस, खांसी और बुखार इसकी बड़ी अलामात हैं। और जब मुदाफ़ती निज़ाम कमज़ोर होता है तो खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और जो दूसरी वजूहात है वायरस की वजह से वो आपके ऊपर हैवी हो जाती हैं। तो अब आते हैं हम इसके इलाज की तरफ। इलाज में सबसे पहले हम शहद 1 चमचा सुबह और सुबह नहार मुँह और असर के वक़्त नीम गर्म पानी 1 गिलास में डाल के पीना है। नंबर 2, अंजीर हर खाने के बाद 3 दाने सुबह दोपहर शाम लेने हैं। और चौथा जो नुस्खा है, ये 3 जो चीज़ें हैं जो मैं आपको बताऊंगा, ये पंसारी की दुकान से आसानी के साथ मिल जाती हैं। इनके इस्तेमाल से जो ड्राई कफ है वो आपकी इंशाअल्लाह ताला बिल्कुल ठीक ठाक हो जाएगी और किसी तरह की भी जो खांसी कफ आपके पास भी नहीं आएगी। इनमें सबसे पहले है कस्तूल बहरी, वो लेनी है 80 ग्राम। उसके बाद कासनी के बीज 5 ग्राम। उसके बाद हालों, हुब्बुल इरशाद वो लेना है 15 ग्राम। ये तीनों चीज़ें को पीस के अपने सफ़ूफ बना लेना है। और फिर 1 चमचा खाने वाला जो पौना चमचा तकरीबन बनेगा 4 ग्राम आपने मैश कर लेनी है। 4 ग्राम सुबह, 4 ग्राम शाम पानी के साथ आपने इस्तेमाल करना है। इंशाअल्लाह ताला ये मेरी जो तीनों चीज़ें हैं, ये सफ़ूफ, शहद और अंजीर खाने के बाद कोई तरीका किसी तरह की भी खांसी हो, एनी टाइप ऑफ कफ, वो इंशाअल्लाह ताला 15 से 20 दिन में मुकम्मल ठीक हो जाएगी। जैसा कि कोरोना है, इसमें भी जो मेन अलामत है वो खांसी है। और अगर आप उसमें भी ये नुस्खा इस्तेमाल करें तो इंशाअल्लाह ताला ड्राई कफ के साथ साथ आपको कोरोना से भी इंशाअल्लाह ताला वायरसों से भी महफूज रखिएगा। और आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और मेरी हौसला अफजाई करें ताकि इसी तरह की मुफीद वीडियो और मैं आसान तिब्ब नबी के नुस्खे हैं वो आपकी कोशिश गुजार करता हूँ, ताकि घर में रहते हुए इन दिनों में, क्योंकि डॉक्टरों के क्लिनिक और हकीम जो है वो अवेलेबल नहीं है,
तो आप अपने तौर पे मेरी ये वीडियो देखकर अपने इस नुस्खे को शामिल करके अपनी जो खांसी है, जो हल्की फुल्की अलामात है और जो दूसरी मर्ज़ें हैं, उनको मेरे ये फार्मूले इस्तेमाल करके, मेरे जो नुस्खाजात हैं जिन्हें इस्तेमाल करके, जितने भी नबी की चीज़ें हैं ये अल्लाह के नबी ने बताई हैं और अल्लाह ने अल्लाह के नबी को बताई हैं, तो इस तरीके से ये लाहमी इलाज है। इंशाअल्लाह 100% इलाज है ये। तो इंशाअल्लाह आप मेरी हौसला अफजाई करते रहें ताकि मैं ऐसी और वीडियो बनाता रहूँ। बहुत शुक्रिया।